दोस्तों क्या आपने कभी ये सोचा है कि सारी सुपर बाइक 1000 सीसी से नीचे की ही क्यों होती है? जैसे कि इस 1000 RR निंजा एस्टवार R1 जैसी और भी सुपर बाइक 999 सीसी या फिर 998 सीसी की ही क्यों होती है, चलिए जानते हैं। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। देखिए गाइस, ऐसा करने से कंपनी और कस्टमर दोनों का ही बेनिफिट है, क्योंकि अगर ये सुपर बाइक 1000 सीसी से ऊपर की होगी तो इसमें ज्यादा टैक्स लगते हैं, यानी कि जो सुपर बाइक 20 लाख की आती है वो हमारे लिए 24 लाख की हो जाएगी। इसीलिए कंपनी मोस्टली सुपर बाइक में 1000 सीसी से कम वाले इंजन ही यूज करती है। वेल गाइस, नेक्स्ट टॉपिक किस पर चाहिए लेट मी इन द कमेंट सेक्शन, और चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना।